मैं आज पुनः रश्मिरथी के पंचम सर्ग के दूसरे भाग को लेकर आया हूँ। इसमें दूसरे भाग में है कि कर्ण के पास कुंती जाती हैं और कर्ण को बताती हैं कि आप मेरे तनय के प्रथम पुत्र हैं, आप पांडवों के सबसे बड़े भ्राता हैं, आपको पांडवों की तरफ से लड़ाई लड़नी चाहिए, ना कि कौरवों की तरफ से लड़ाई लड़नी चाहिए। तब कर्ण क्या उत्तर माता कुंती को देता है और क्या कहता है, इसके लिए यह बात स्वीकार होती है कि दिनकर जी ने रश्मिरथी की रचना को सिर्फ एक लेखक बनकर नहीं की होगी। दिनकर जी ने रश्मिरथी की रचना अपने आप को कर्ण बनाकर की होगी और इस रचना के लिए दिनकर जी ने कलम को स्याही में नहीं बल्कि आंसुओं में डुबो कर लिखी होगी। बड़ी भावुक और बड़ी सिद्धांतवादी हमारी रश्मिरथी, जिसका मैं वाचन लेकर पंचम सर्ग के दूसरे भाग को आपके सम्मुख प्रस्तुत कर रहा हूं कि डूबते सूर्य को नमन निवेदित करके, डूबते सूर्य को नमन निवेदित करके कुंती के पद को धूल शीश पर धर के राधे बोलने लगा बड़े ही दुख से, तुम मुझे पुत्र कहने आई किस मुख से, तुम मुझे पुत्र कहने आई किस मुख से। कुंती आई थी कर्ण के पास अपना वेदना बताने और अपने साथ वापस ले जाने के लिए और युद्ध पांडवों की तरफ से लड़वाने के लिए प्रेरणा लेकर। अब कर्ण जो उनको धिक्कारता और लताड़ता है, वही दिनकर जी लिखते हैं, तुम मुझे पुत्र कहने आई किस मुख से। क्या तुम्हें कर्ण से काम, सुत है वह तो माता के तन का मल, अपूत है वह तो, तुम बड़े वंश की बेटी ठकुरानी हो, अर्जुन की माता कुल की रानी हो, अर्जुन की माता कुल की रानी हो। मैं नाम गोत्र से हीन दीन खोटा हूं, सारथी पुत्र हूं मनुज बड़ा छोटा हूं। ठकुरानी क्या लेकर तुम मुझे करोगी, मल को पवित्र गोदी में कहां धरोगी। ठकुरानी क्या लेकर तुम मुझे करोगी, मल को पवित्र गोदी में कहां धरोगी। है कथा जन्म की ज्ञात न बात बढ़ाओ, है कथा जन्म की ज्ञात न बात बढ़ाओ, मन छेड़ छेड़ मेरी पीड़ा उकसाओ। हूं खूब जानता किसने मुझे जना था, किसके प्राणों पर मैं दुर्भार बना था। ये एक प्रकार से उलाहना ही नहीं है बल्कि एक निंदा है, व्यग्रता है और डांटना है। सह विविध यातना मनुज जन्म पाता है, धरती पर शिशु भूखा प्यासा आता है। मां सहज स्नेह से ही प्रेरित अकुला कर पय पान कराती उर से लगाकर। मुख चूम जन्म की क्लांति हरण करती है, दृग से निहार अंक में अमृत भरती है। पर मुझे अंक में उठा न ले पाई तुम, पय का पहला आहार न दे पाई तुम। उल्टे मुझको असहाय छोड़कर जल में तुम लौट गई इज्जत से बड़े महल में। मैं बचा अगर तो अपने आयुर्बल से, रक्षा किसने की मेरी काल कवल से। रक्षा किसने की मेरी काल कवल से। क्या कोर कसर तुमने कोई भी की थी, जीवन के बदले साफ मृत्यु ही दी थी। पर तुमने अब पत्थर का किया कलेजा असली माता के पास, पर तुमने जब पत्थर का किया कलेजा असली माता के पास भाग्य ने भेजा। अब जब सब कुछ हो चुका शेष दो क्षण है, अब जब सब कुछ हो चुका शेष दो क्षण है, आखिरी दांव पर लगा हुआ जीवन है। तब प्यार बांध करके अंचल के पट में आई हो निधि खोजती हुई मरघट में। अपना खोया संसार न तुम पाओगी, राधा मां का अधिकार न तुम पाओगी, छीनने स्वत उसका जो तुम आई हो। पर कभी बात यह भी मन में लाई हो,
उसकी सेवा तुमको सुकीर्ति प्यारी है, उसकी सेवा तुमको सुकीर्ति प्यारी है। तुम ठकुरानी हो, वह केवल नारी है। तुमने तो तन से मुझे काढ़ कर फेंका, उसने अनाथ को हृदय लगा कर सेका, उसने अनाथ को हृदय लगा कर सेका। उमड़ी न स्नेह की उज्ज्वल धार हृदय से, उमड़ी न स्नेह की उज्ज्वल धार हृदय से, तुम सूख गई मुझको पाते ही भय से। पर राधा ने जिस दिन मुझको पाया था, कहते हैं उसको दूध उतर आया था। पर राधा ने पर राधा ने जिस दिन मुझको पाया था, कहते हैं दूध उसको उतर आया था। तुमने जनकर भी नहीं पुत्र कर जाना, उसने पाकर भी मुझे तनय निज माना। अब तुम ही कहो कैसे आत्मा को मारूं, माता कह उसके बदले तुम्हें पुकारूं। अर्जुन की जननी मुझे न कोई दुख है, ज्यों त्यों मैंने भी ढूंढ लिया निज सुख है। जब भी पीछे की ओर दृष्टि जाती है, चिंतन में भी यह बात नहीं आती है। आचरण तुम्हारा उचित या कि अनुचित था, या असहज मेरा जन्म नशील विहित था। पर एक बात है जिसे सोचकर मन में मैं जलता ही आया समग्र जीवन में, मैं जलता ही आया समग्र जीवन में। अज्ञात कुशीलता का विघ्न न माना, अज्ञात कुशीलता का विघ्न न माना, भुजबल को सदा मैंने भाग्य कर जाना। बाधाओं के ऊपर चढ़ धूम मचाकर, पाया सब कुछ मैंने पौरुष को पाकर, पाया सब कुछ मैंने पौरुष को पाकर। जन्मा लेकर अभिशाप हुआ वरदानी, जन्मा लेकर अभिशाप हुआ वरदानी, आया बनकर कंगाल कहाया दानी। दे दिए मोल जो भी जीवन ने मांगे, न सिर नहीं झुकाया कभी किसी के आगे। पर हाय हुआ ऐसा क्यों वाम विधाता, मुझ वीर पुत्र को मिली भीरू क्यों माता, मुझ वीर पुत्र को मिली भीरू क्यों माता। जो जमकर पत्थर हुई जाति के भय से, संबंध तोड़ भगी दुध मुहे तनय से, संबंध तोड़ भगी दुध मुहे तनय से। मर गई नहीं वह स्वयं, मार सुत को ही जीना चाहा बन कठिन क्रूर निर्मोही। क्या कहूं देवी मैं तो ठहरा अनचाहा, क्या कहूं देवी मैं तो ठहरा अनचाहा। पर तुमने मां का खूब चरित्र निभाहा, था कौन लोभ थे अरमान हृदय में। देखा तुमने जिनका अवरोध तनय में, शायद वह छोटी बात राज सुख पाओ। वर किसी भूप को तुम रानी कहलाओ, वर किसी भूप को तुम रानी कहलाओ। सम्मान मिले यश बढ़े वधु मंडप में, सम्मान मिले मिले यश बढ़े वधु मंडप में। कहलाओ साध्वी सती वाम भूतल में, पाओ सुत भी बलवान पवित्र प्रतापी। मुझसा अध जन्मा नहीं मलिन परिपातापी। सो धन्य हुई तुम देवी सभी कुछ पाकर, कुछ भी न गंवाया तुमने मुझे गंवाकर। पर अंबर पर जिनका प्रदीप जलता है, जिनके अधीर संसार निखिल चलता है, उनकी पोथी में भी कुछ लेखा होगा, कुछ कृत्य उन्होंने भी तो देखा होगा। धारा पर सद्य जात पुत्र का बहना, मां का हो वज्र कठोर दृश्य वह सहना। माता का हो वज्र कठोर दृश्य वह सहना। बड़ी गहरी बात कही कर्ण ने, चिंतन वाली बात कही, मन को कचोटने नहीं, मन को तार तार कर देने वाली बात कहता है। फिर उसका होना मग्न अनेकों सुख में, जातक असंग का जलना अमित दुखों में। हम दोनों जब मरकर वापस जाएंगे, ये सभी दृश्य मुझ फिर से सम्मुख आएंगे। जग की आंखों से अपना भेद छिपाकर
नर वृथा तृप्त होता मन को समझाकर। अब रहा न कोई विवर शेष जीवन में, हम भली भांति रक्षित हैं शटा वरण में। पर हंसते कहीं अदृश्य जगत के स्वामी, देखते सभी कुछ तब भी अंतर्यामी। सबको सहेज कर नियति कहीं धरती है, सब कुछ अदृश्य पट पर अंकित करती है। यदि इस पट पर का चित्र नहीं उज्जवल हो, कालिमा लगी हो उसमें कुछ मल हो, तो रह जाता क्या मूल्य हमारी जय का, जग में संचित कलुषित समृद्ध समुदय का। पर हाय न तुमने भाव धर्म के जागे, पर हाय न तुम में मर्म भाव धर्म के जागे। तुम देख नहीं पाई जीवन के आगे, तुम देख नहीं पाई जीवन के आगे। देखा न दीन कातर बेटे के मुख को, देखा केवल अपने क्षण भंगुर सुख को। विधि का पहला वरदान मिला जब तुमको, गोदी में नन्हा दान मिला जब तुमको। क्यों नहीं वीर माता बन आगे आई, सबको समक्ष निर्भर होकर चिल्लाई। सुन लो समाज के प्रमुख धर्म ध्वजधारी, सुतवती हो गई मैं अनव्याही नारी। अब चाहो तो रहने दो मुझे भवन में, या जाति चित्त कर मुझे भेज दो वन में। पर मैं ना प्राण की इस मणि को छोड़ूंगी, मातृत्व धर्म से मुख न कभी मोड़ूंगी। यह बड़े दिव्य उन्मुक्त प्रेम का फल है, जैसा भी हो बेटा माँ का संबल है। जैसा भी हो बेटा माँ का संबल है। सोचो जग होकर कुपित दंड क्या देता, सोचो जग कुपित होकर दंड क्या देता। कुत्सा कलंक के सिवा और क्या लेता। उड़ जाती रजसी ग्लानि वायु में खुलकर, तुम हो जाती परिपूत अनल में घुलकर। शायद समाज टूटता वज्र बन तुम पर, शायद घिरते दुख के कराल घन तुम पर। शायद विमुक्त होना पड़ता परिजन से, शायद चल देना पड़ता तुम्हें भुवन से, शायद चल देना पड़ता तुम्हें भुवन से। पर सह विपत्ति की मार अड़ी रहती तुम, जग के समक्ष निर्भीक खड़ी रहती तुम। पी सुधा जहर को देख नहीं घबराती, था किया प्रेम तो बढ़कर मोल चुकाती। भोगती राज सुख रहकर नहीं महल में, पालती खड़ी हो मुझे कहीं तरु तल में। लूटती जगत में देवी कीर्ति तुम भारी, सत्य ही कहाती सती सुचरिता नारी। सत्य ही कहाती तुम सती सुचरिता नारी। मैं बड़े गर्व से चलता शीश उठाए, मन को समेट कर मन में नहीं चुराए। पाता न वस्तु क्या कर्ण पुरुष अवतारी, यदि मुझे मिली होती सुजि गोद तुम्हारी। पर अब सब कुछ हो चुका व्यर्थ रोना है, पर अब सब कुछ हो चुका व्यर्थ रोना है। जो छूट चुका कैसे उसको पाऊंगा, लौटूंगा कितनी दूर कहां जाऊंगा। छीना था जो सौभाग्य निदारूण होकर, देने आई हो उसे आज तुम रोकर। गंगा का जल हो चुका परंतु गरल है, देना लेना अब उसका नहीं सरल है। खोला न गूढ़ जो भेद कभी जीवन में, क्यों उसे खोलती हो अब चौथेपन में। आवरण पड़ा ही सब कुछ पर रहने दो, बाकी परिभव भी मुझको ही सहने दो। पैसे वंचित गोदी से निष्कासित कर, परिवार गोत्र कुल सब से निर्वासित कर। फेंका तुमने मुझ भाग्यहीन को जैसे, रहने दो त्यक्त विषण्ण आज भी वैसे। रहने दो त्यक्त विषण्ण आज भी वैसे। है वृथा यत्न हे देव मुझे पाने का, मैं नहीं वंश में फिर वापस जाने का। दीविता आयु सारी कुलहीन कहा कर, क्या पाऊंगा अब उसे आज अपना कर।
क्या पाऊंगा उसे अब आज अपना कर। यद्यपि जीवन की कथा कलंकमयी है, मेरे समीप लेकिन वह नई नई है। मेरे समीप लेकिन वह नई नहीं है। जो कुछ तुमने है कहा बड़े ही दुख से, सुन चुका उसे मैं केशव के मुख से। जाने सहसा तुम सबने क्या पाया है, जो मुझ पर इतना प्रेम उमड़ आया है। अब तक न स्नेह से कभी किसी ने हेरा, सौभाग्य किंतु जग पड़ा अचानक मेरा। सौभाग्य किंतु जग पड़ा अचानक मेरा। मैं खूब समझता हूं कि नीति यह क्या है, असमय में जननी हुई प्रीत यह क्या है। जोड़ने नहीं विछुड़ने वियुक्त युग जन से। जोड़ने नहीं विछुड़े वियुक्त प्रियजन से। फोड़ने मुझे आई हो दुर्योधन से। सिर पर आज जब हुआ उपस्थित रण है, सिर पर जब आज उपस्थित रण है, हिल उठा सोच परिणाम तुम्हारा मन है। अंक में न तुम मुझको भरने आई हो, कुरुपत को कुछ दुर्बल करने आई हो। अन्यथा स्नेह की वेगमयी यह धारा, तड़को मरोड़ झकझोर तोड़ कर डाला। भुज बढ़ा खींचने मुझे न क्यों आई तुम, पहले क्यों यह वरदान नहीं लाई तुम। पहले क्यों यह वरदान नहीं लाई तुम। अब